Assalamualaikum, this is May Muskan and I'm from Liaquat Sons Marketing Private Limited. I hope you all are doing good. So in today's video we are going to talk about multi-garden phase 2. So इससे पहले ये बहुत ज़्यादा कामयाब प्रोजेक्ट्स डिलीवर कर चुके हैं जिनसे लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉफिट भी गेन हुआ है. द डेवलपर्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग. बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट्स वो ऑलरेडी डिलीवर कर चुके हैं एज यू ऑल नो. तो उन प्रोजेक्ट्स को डिलीवर करने के बाद अब उन्होंने लॉन्च किया है मल्टी गार्डन्स फेज़ 2. और इसकी लोकेशन की बात करें तो ये मेन चक्री रोड पर इसकी लोकेशन है. एंड इफ़ वी टॉक अबाउट द पेमेंट प्लान, सो इट्स अ वेरी अफोर्डेबल पेमेंट प्लान विद 5 years ईजी इंस्टॉलमेंट प्लान. इसमें हमारे पास 5.5 मरला, 8 मरला, 10 मरला और 14 मरला के रेजिडेंशियल प्लॉट्स अवेलेबल हैं. Again, I'm saying with easy installment plan of 5 years. So if you want to book your plot now, then contact Liaquat Sons Marketing. Thank you so much.